नमस्कार गेधा फूड पॉइंट को आपण मन स्वागत जनाऊँगी। आज बनैबा चिकेन करी मुझे 1 किलो चिकेन नहीं आपड़ चाहिए अधिक और कम भी नहीं पारे से अनुसार 1 किलो मु हाफ कप दही नहीं देखु स्पून अनुसार 4 स्पून हम ये सुखा मसला ऐड करवा गोटे चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर गोटे चम्मच हल्दी गुंड गोटे चम्मच जीरा गुंड गोटे चम्मच चिकेन मसला गोटे चम्मच गरम मसला क्या बाद ये मु गोटे चम्मच घी दे दूँ 2 चम्मच किसी धनिया पत्ता और यहाँ पुदीना पत्र आपंक चॉइस नथिले केवल धनिया पत्र ही देते आपको भल भाव मिसेगा मिसेक रेस्ट करने आधा घंटा छाड़देवे प्रस्तुत देखो मुझे लुण पकेवा को भूली जाइए तो से हाफ चामच लुण दूँ आटा को मिक्स कर 2 स्पून ये अदा रसुण पेस्ट दे दूँगी देखिए भल भाव गोल दूँ घंटा घंटा पर्यटन एमती ही रखा मुझे गैस को ऑन कर गोटे पैन बसई देसी किसी तेल ऐड करुँची और से गोटे चम्मच घी भी दूची मुझे गोटे बड़ पियाज नहीं आप देख पारे पूरा छोट छोट कर काटी देती ये देदेव पियाज को 2 मिनट पर्यंत पूरा भल भाव भाजीदेव कलर चेंज होला पर्यंत भाजी देखो ये पियाजटा पूरा भल भाव भाजी आम चिकेन देदेवा देखो ये मैरिनेट कर रखिदा चिकेन को ये देदेव भल भाव भल भाव मिक्स कर देछि तबरे या कभर कर दूसरी 2 मिनट पर्यंत 2 मिनट पर मुझे देखी देखो ये 2 मिनट हो जाए 2 मिनट पर आपन कभर खोलिक देखा चिकेन रू पानी छाड़ा स्टार्ट हो गला आपको आउ 15 मिनट एमती ही फ्राए करवा ये 15 मिनट हो जाए 15 मिनट पर कभर खोलिक देख बहुत सुंदर भी देखा जाउची कलर भी बहुत भल आसी जेहेतु आम सब मसला ऐड कर देचे कि पकेबार नहीं लास्ट को आउ 15 मिनट मु लो करके फ्राए करें देखो ये 15 मिनट पर गैस को कवर कर दूँगी चिकेनटा तो हो आसलानी किसी टमाटो देवी गोटे टमाटो देकी कारण दही ऐड कर देखो
आपको भल भाव मिक्स कर दूची। आपको आउ 2 टू 3 मिनिट एमती लो फ्लेम रे हिंदीबा। जेहेतु मु मैरिनेट कला बेले लुण पकई हाफ चमच लुण दूची। आपन स्वाद अनुसार लुण देवे। ये भल भाव मिक्स करदे। तो आउ 2 टू 3 मिनट कवर करके फ्राए कर। 15 मिनट हो जाए। 15 मिनट पर देखो चिकेन टा भी भल भाव सीझी जाइए। मु पानी दे दूची। गोटे कप पानी दे दूची। आपन जदि ग्रेवी दरकार ताहले पानी परिमाण टी अधिका देवे। जदि सेमती पसंद कर अल्प पानी देकी आउ 5 ରୁ 7 मिनट बॉईल कर। टोटाल ये 10 मिनट ताको बॉईल करुची मीडियम फ्लेम रे। देखो हम प्रस्तुत हो जाइए चिकेन करी। आपण मानकर प्रस्तुत हो जाइए चिकेन करी। आपण मानक जदि मो रेसिपीटा भल लगे ताहले लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने को भूलिबेनी। रोची नमस्कार।